Hello everyone and a very good morning to all of you. I'm your mentor Manish Mishra and welcome back to the session of PIB 24/7. In today's session guys, I will bring to you a very important report jiska naam hai The State of Food Security and Nutrition in the World 2020. Alright, this session guys is beneficial. This report is beneficial for various government exams like UPSC ke liye kafi important hai. इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर स्टेट पी एस सी आर बी आई ग्रेड बी के ई एस आई सेक्शन में इससे क्वेश्चन आ सकता है एंड ऑल्सो गाइज इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर नबार्ड एग्जाम एंड इन टूडे सेशन वी विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट दिस रिपोर्ट अबाउट द फैक्ट्स एंड फिगर्स गिवन इन दिस रिपोर्ट अबाउट द जिस्ट ऑफ द रिपोर्ट एंड वट आर द फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स रिलेटेड टू द फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन इन द वर्ल्ड सो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा सो डू वॉच द कम्प्लीट सेशन नाउ Let's begin with the purpose of this report. So guys, the purpose of this report is to provide the estimate related to three things. Teen cheezon ke bare mein ye report estimate deta hai. Wo teen cheeze kaun si hai? Ek to hai guys hunger, dusra hai food insecurity aur teesra hai malnutrition. Teen cheezon ke bare mein, in teen cheezon ka naam aapko yaad rakhna hai. Hunger, food insecurity and malnutrition. Iske estimates provide karane ke liye this report was prepared. All right. And guys, according to this report, hunger and nutrition is increasing around the world. पूरी दुनिया में जो hunger और mal nutrition है वो बढ़ता ही चला जा रहा है and this is a very bad news for all of us because hunger and mal nutrition जैसी चीजें भी आज भी हमारे दुनिया में जहां पे हम artificial intelligence और machine learning की बात कर रहे हैं then we are not able to provide sufficient food to our citizens. Right? So this is a major cause of concern for all of us. And according to this report, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 है हमारा दैट इज जीरो हंगर बाय द ईयर 2030 दैट इज आल्सो वेरी डिफिकल्ट टू अचीव राइट द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 जो है जीरो हंगर 2030 उसको बहुत डिफिकल्ट है अचीव करना बाय द टाइमलाइन यानी कि 2030 तक एंड दिस इज अगेन अ मेजर कॉज ऑफ कंसर्न बिकॉज अभी भी 10 साल बचे हैं एंड 10 साल पहले ही इस रिपोर्ट में यह कह दिया गया है कि ये चीज ये अचीव करना काफी ज्यादा डिफिकल्ट है So guys, this is a major cause of concern for us. Rather providing artificial intelligence and machine learning, just give some food to our citizens. I think so, right? मुझे ऐसा लगता है कि हमें digitally advanced होने की जगह पहले हम अपने लोगों का खाना, अपने लोगों का पेट भर दें. That will be more than enough for them, right? And guys, let me tell you one thing that it is a very pitiful situation for all of us because मतलब अगर हम imagine करें कि अगर हमें भूख लग रही है एंड हमारे पास खाने को कुछ नहीं है एंड हमारे पास पैसे भी नहीं है तो इससे ज्यादा खराब सिचुएशन कोई हो ही नहीं सकती इसीलिए गाइज मेरा एक छोटा सा अपील है आप लोगों से कि अगर आपके घर के आसपास कोई ऐसा जेन्युइन पर्सन है जिसको सच में प्रॉब्लम है देन और उसको भूख लगी है देन प्लीज फीड हिम राइट उसको खाना दे ताकि एटलीस्ट गाइज की जो हंगर की जो इतनी बड़ी प्रॉब्लम है हमारी दुनिया में हम उसको सॉल्व कर सकें एंड गाइज सिर्फ हमें गवर्नमेंट पे नहीं छोड़ना चाहिए हमें खुद भी स्टेप्स आगे बढ़ाने पड़ेंगे तभी हम इन चीजों को अचीव कर पाएंगे तभी हम सस्टेनेबली डेवलप हो पाएंगे बाय द ईयर 2030 राइट नाउ इफ यू टॉक अबाउट गाइस की हाइलाइट्स ऑफ द रिपोर्ट सो देयर इज एन इंक्रीजिंग हंगर अक्रॉस द वर्ल्ड एंड इन द ईयर 2019 देयर वर 690 मिलियन पीपल दैट वेंट हंग्री दिस इज अ वेरी बिग नंबर 690 मिलियन पीपल वर वेंट hungry in the year 2019 and this was more than 10 million more as compared to the previous year pichle wale saal se 10 million zyada tha and if we talk about the last 5 years so in the 2014 the number was 630 million so in the 5 years the number has been increased to has been increased by 60 million jo number hai wo 60 million tak increase ho gaya hai so this is very bad for us 2014 में दिस वाज 630 मिलियन एंड नाउ इन 2019 इट वाज 690 मिलियन पीपल जो कि हंगरी थे ओके एंड इफ यू टॉक अबाउट गाइस क्रॉनिक हंगर सो क्रॉनिक हंगर के बारे में इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि 2014 तक ये थोड़ा थोड़ा कम हो रहा था स्टेडिली डिक्रीज हो रहा था बट आफ्टर 2014 इट इज अगेन इंक्रीजिंग एंड अभी भी ये इंक्रीज हो रहा है एंड व्हाट इज गाइस क्रॉनिक हंगर क्रॉनिक हंगर का मतलब होता है अ पर्सन हु इज नॉट eating food or you can say who is not eating nutritious food for a long time agar lambe samay tak kisi person ne nutritious food nahi khaya hai then that is known as chronic hunger and there is also one seasonal hunger jaise ki agar agriculture farmers ki agar hum baat karte hain to unka agar kisi samay mein fasal achhi nahi ho payi then unko seasonal hunger ka samna karna padta hai right
सो क्रॉनिक हंगर की बात करें तो अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट दिस क्रॉनिक हंगर इज इंक्रीजिंग आफ्टर 2014 एंड इट इज कंटिन्यूइंग टू इंक्रीज राइट. एंड फूड इनसिक्योरिटी की भी गाइस बात करें तो अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट एक्सेप्ट इन नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप, नॉर्थ अमेरिका और यूरोप को अगर हम छोड़ देते हैं तो फूड इनसिक्योरिटी भी हमारे पूरी दुनिया में इंक्रीज हो रही है. एंड रीजनल हॉटस्पॉट की अगर हम बात करते हैं सो इन एशिया, एशिया हैज द लार्जेस्ट नंबर ऑफ हंगर पीपल अक्रॉस द वर्ल्ड, एशिया में सबसे ज्यादा है, फॉलोड बाय अफ्रीका एंड लैटिन अमेरिका एंड द कैरिबियन. ओके, एशिया में सबसे ज्यादा हंगर पीपल, मैल न्यूट्रिश्ड पीपल, फूड इनसिक्योर पीपल काफी ज्यादा मिलेंगे, अराउंड 381 मिलियन. उसके बाद अफ्रीका में 250 मिलियन एंड देन लैटिन अमेरिका एंड कैरिबियन में 48 मिलियन. ओके, एंड गाइस इफ यू टॉक अबाउट द रेट ऑफ हंगर, अगर हम रेट ऑफ हंगर की बात करें सो इन अफ्रीका द रेट ऑफ हंगर इज डबल देन दैट इन एशिया. एंड आपने देखा होगा अफ्रीका के बारे में कि अफ्रीका में हमेशा जो हंगर का प्रॉब्लम रहता है तो उसके पीछे कई सारे रीजंस हैं, लाइक अफ्रीका के अंदर जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी है दैट इज वेरी लो, ऑलराइट. एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी वहां पे काफी ज्यादा कम है, वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन काफी ज्यादा डिफिकल्ट है गाइस, डिफिकल्ट क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, ऑलराइट. एंड वहां पे जो मार्केट है वो इतनी डेवलप नहीं है फॉर फार्मर्स की वो अपने प्रोड्यूस को अच्छे से बेच सकें और कम दामों पे बेच सकें, तो वहां पे जो अफोर्डेबिलिटी है वो भी बहुत ज्यादा कम है. सो इन अफ्रीका द रेट ऑफ हंगर इज डबल देन दैट इन एशिया एंड इट इज एक्सपेक्टेड अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट दैट बाय द ईयर 2030 अफ्रीका विल बी होम टू मोर देन हाफ ऑफ द वर्ल्ड्स क्रॉनिकली हंगर पीपल. क्रॉनिकली हंगरी पीपल जो है जितने भी हमारे दुनिया में उसके आधे केवल अफ्रीका में मौजूद होंगे बाय द ईयर 2030. एंड दिस ग्लोबल नंबर ऑफ अंडर नरिश पीपल और वी कैन से हंगर पीपल और वी कैन से माल न्यूट्रिश पीपल विल बी इंक्रीज टू 840 मिलियन बाय द ईयर 2030. सो इट कीप ऑन इंक्रीजिंग अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट. अभी ये कितना है 690 मिलियन इन द ईयर 2019, अगले 10 सालों में ये बढ़ के 840 मिलियन हो जाएगा. ओके, एंड ऑफकोर्स COVID-19 का बहुत बड़ा रोल रहेगा इस नंबर को इंक्रीज करने में. एंड अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट 130 मिलियन लोग ऐसे हैं जो कि एंड ऑफ 2020 तक क्रॉनिक हंगर का सामना करने वाले हैं. सो दिस इज अगेन अ वेरी बैड न्यूज फॉर अस कि ऑलरेडी हमारे दुनिया में इतना ज्यादा हंगर है, उसके बाद ये फिर COVID-19 के आ जाने की वजह से और लोग हंगर का सामना करेंगे एंड ये और लोगों का जो नंबर है दैट इज नॉट लेस, दैट इज वेरी वेरी मोर. 130 मिलियन पीपल ऐसे होंगे जो कि क्रॉनिक हंगर का सामना करेंगे, जो कि क्रॉनिकली हंगर होंगे. ओके, एंड अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट गाइस देयर आर टू रीजंस फॉर हंगर, दो रीजंस दिए गए हैं हंगर के लिए, एक तो है हाई कॉस्ट और दूसरा है लो अफोर्डेबिलिटी. जैसा कि मैंने आपको अफ्रीका के केस में बताया कि जो वहां पे मार्केट है वो इतनी प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो जो फार्मर्स है उनको हाई कॉस्ट पे अपना जो प्रोड्यूस है वो बेचना पड़ता है. एंड बिकॉज ऑफ दिस हाई कॉस्ट जो जनरल पब्लिक है, जो गरीब जनता है वहां की, उनके लिए वो अफोर्डेबल नहीं होता. सो अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट हाई कॉस्ट और लो अफोर्डेबिलिटी जो है आर द रीजंस फॉर हंगर. सो इन दिस केस जो हमारी गवर्नमेंट है वो रोल प्ले कर सकती है, जैसे कि इंडिया में हम देखते हैं कि MSP दी जाती है फार्मर्स को, उतने पे, कम से कम उतने पे दिया जाता है. एंड और आगे जो उसके रेट्स हैं वो जेन्युइन रेट्स पे मार्केट में दिए जाते हैं. जैसा हम सब ने देखा कि ड्यूरिंग द COVID-19 अराउंड 80 करोड़ लोगों को राशन बांटा गया हमारे देश में एज स्टेटेड बाय आवर प्राइम मिनिस्टर. सो गवर्नमेंट को कुछ ऐसा करना पड़ेगा, अदरवाइज जो हमारा ये हंगर का प्रॉब्लम है वो इंक्रीज होता चला जाएगा. अक्रॉस द ग्लोब हम सबको कुछ ना कुछ कदम उठाने पड़ेंगे. ओके, नाउ व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ चिल्ड्रन. सो गाइज इफ यू टॉक अबाउट द चिल्ड्रन अंडर 5, 191 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे हैं जो कि या तो स्टंटेड हैं या फिर वेस्टेड हैं, एंड 38 मिलियन ऐसे हैं जो कि ओवरवेट हैं. ऑलराइट, 144 मिलियन यानी कि 21.3% ऑफ ऑल द चिल्ड्रन अक्रॉस द वर्ल्ड आर स्टंटेड एंड 38 मिलियन आर ओवरवेट. सो दिस इज अबाउट द इंपैक्ट ऑन चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन के ऊपर काफी ज्यादा इंपैक्ट रहता है इफ वी सी कंट्रीज लाइक अफ्रीका एंड इन कॉन्टिनेंट्स लाइक इन कंट्रीज ऑफ लैटिन अमेरिका. सो चिल्ड्रंस के ऊपर काफी ज्यादा इफेक्ट रहता है. सो हमें चिल्ड्रंस को बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है. ओके, नाउ गाइस दिस रिपोर्ट इज पब्लिश्ड बाय यूनिसेफ, IFAD, इंटरनेशनल फंड फॉर एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम एंड WHO. इन पांच ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर इस रिपोर्ट को तैयार किया है. सो इट इज अ वेरी ऑथेंटिक रिपोर्ट. यू कैन सी इसके अंदर सारे स्टेक होल्डर्स इंक्लूडेड है, जितने भी इंक्लूड होने चाहिए थे. यूनिसेफ Guys, it is headquartered in New York. We all know it is headed by Henrietta Fore.
International Fund for Agricultural Development, Food and Agricultural Organization, and United Nations World Food Program all are headquartered in Rome. Rome is in Italy, and we all know WHO is headquartered in Geneva. It is headed by Tedros Adhanom. Okay. Now, guys, finally, let's talk about the suggestions की जो इस report में suggestions क्या क्या दिए हैं governments को कि उनको follow up करना चाहिए ताकि जो hunger की problem है उसका सामना किया जा सके. So, number one is to mainstream nutrition in their approaches to agriculture. Agriculture के अंदर जो nutrition है उसको mainstream में लाया जाए, केवल commercial crops पे ध्यान ना दिया जाए. Okay. Work to cut cost escalating factors in the production, storage, transport, distribution and marketing of food. फूड से रिलेटेड जितने भी प्रोसेसेस हैं, लाइक प्रोडक्शन हो गया, स्टोरेज हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन या हो गया और मार्केटिंग हो गया, इन सभी एरियाज में जो जो कॉस्ट है उनको कट करना पड़ेगा ताकि अफोर्डेबिलिटी जो है उसको बढ़ाया जा सके और जो कॉस्ट होती है, फाइनल कॉस्ट जो होती है फूड की, उसको कम किया जा सके. ओके. एंड द गवर्नमेंट हैज टू सपोर्ट लोकल स्मॉल स्केल प्रोड्यूसर्स टू ग्रो एंड सेल मोर न्यूट्रिशियस फूड्स एंड सिक्योर देयर एक्सेस टू मार्केट्स. अदर देन दिस, जो चिल्ड्रंस की न्यूट्रिशन है उसको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा ताकि जो स्टंटेड चिल्ड्रन है, ओवरवेटेड चिल्ड्रन है और जो वेस्टेड चिल्ड्रन है उनका नंबर जो है वो डिक्रीज किया जा सके. वी हैव टू फॉस्टर बिहेवियर चेंज थ्रू एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन. लाइक मैंने अभी आपसे अपील किया कि अगर हम देखिए हम लोग क्या पढ़े लिखे हैं, सो वी अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम. सो अगर हम कर सकते हैं, लाइक यू गाइज आर स्टूडेंट्स, आप लोग मोस्टली स्टूडेंट्स हैं बट कुछ लोग वर्किंग भी होंगे, सो अगर आप कर सकते हैं सो प्लीज जरूर करिए. जो भी हंगर पीपल आपके आसपास है और जो सच में हेल्पलेस है, प्लीज गो एंड हेल्प देम. एंड नेक्स्ट इज एम्बेड न्यूट्रिशन इन नेशनल सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम एंड इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज. जितनी भी पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स होती है नेशनल लेवल पे, उन सब में न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट को लेके आए ताकि हंगर को एक मेजर कंसर्न की तरह फॉलो अप किया जाए. ओके. सो गाइज, दिस वॉज अबाउट द रिपोर्ट. आई होप आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हैं. And so now let's do six questions. There are six questions based on this report. And guys, all of these questions are very important. And this report is also very important to all of you. Okay. So there is some information given. You have to read the information and then answer the question. So the question number one is, according to the report, almost 8.9% of the world population went hungry in 2019, up by 10 million from 2018 and by nearly 60 million in 5 years. What is the number of the hungers in the year 2019 across the world? 2019 mein number of hungers ki numbers kya tha? So abhi humne discuss kiya that in 2014 it was 630 million, in 2018 it was 680 million and in 2019 it has been increased to 690 million. So therefore the correct answer guys is what? Option A, 690 million. Now next question is, SOFI is the most authoritative global study tracking progress towards ending hunger and malnutrition. It is produced jointly by some organizations except, in mein se kaun si wo ek organization nahi hai jisne milke is report ko banaya hai. So number one is UNICEF, it is there, IFAD, FAO, UNHCR is not there, WHO is there. So this is the correct answer, and UNHCR guys stands for United Nations Standing Committee. United Nations Standing Committee on Nutrition, right? United Nations Standing Committee on Nutrition, ये उसमें नहीं है, so therefore the correct answer is what? Option D. Question number 3 is, there has been no change in the hunger trend since 2000 after steadily diminishing for decades. Chronic hunger slowly began to rise in which year and continues to do so. So अभी हमने discuss किया था ये कि जो हमारा chronic hunger है वो 2014 के बाद से फिर से increase होने लगा, because उससे पहले वो steadily decrease हो रहा था and then after 2018 it has been increasing. Okay, so therefore the correct answer is what guys? Option A, 2014. Now question number 4, according to this report, what is our correct about the regional hotspots across the world? So we have discussed about the regional hotspot ki Asia mein sabse zyada hungry people hai, uske baad Africa, uske baad Latin America. So hame yehi batana hai ki kaun si statements correct hain. So Asia remains home to the greatest number of hungers. Yes, this is absolutely correct, guys. Africa is second. Yes, this is also correct. इसके बाद Latin America के देश आते हैं. And then food insecurity has not increased in North America and Australia. Yes, हमने पढ़ा था कि North America और Australia को छोड़ के food insecurity हर जगह बढ़ रही है. So therefore, this is what has not increased. Right. So I think, guys,
food insecurity has not increased in North America and Australia, and we have to tell the correct statement. Alright, so this is also correct. So therefore, guys, the correct answer should be what? All are correct. Okay, all are correct will be the correct answer. Let me check it once again. Food insecurity has not increased in North America and Australia. Yes, this is also correct. So therefore, option D is the correct answer. Okay, let me check it once again. If I am not wrong. Okay, that was North America and Europe, not Australia. So this statement, guys, is incorrect. So therefore, the correct answer should be what? Option C. Option C. I apologize for this mistake. Option C, only 1 and 2 are the correct answer. These two are North America and Europe, not Australia. Okay. Now question number 5. The study estimates that almost 690 million people went hungry in 2019. The reasons for the observed increase of the last few years are multiple. What is not one of the reasons among the following? इसमें से क्या उसका reason नहीं है? High cost of the food items, guys, it is the reason. Low affordability is the reason. Economic slowdown is also a reason. Increasing population is also a reason. So all are the reasons, guys, for increasing food insecurity. Okay. Now last question. Which step would not be useful in achieving the required target of SDG 2 zero hunger by 2030? कौन सा step useful नहीं होगा? यानी कि इसमें से क्या है जो हमें नहीं करना चाहिए? Option A is by reducing the cost of nutritious food. Yes, it is absolutely correct. Next is more nutrition sensitive food and agricultural production. Yes, this is also correct. By encourage diversification in food production. Absolutely correct. By avoiding direct and indirect taxes on food and agricultural production. Yes, जिससे कि food की cost को कम किया जा सके. By increasing income inequalities. No, income inequalities को बढ़ाएंगे तो obviously ये problem solve नहीं होगी. So therefore the correct answer will be what? Option E. Option E is the correct answer. Okay guys, so that's it for the session today. I hope you like it. I hope आपका पूरा का पूरा report clear है, उसके जो questions हमने करे वो भी clear है. For more updates, do subscribe our channel and press the bell icon. Thank you so much for watching. Goodbye, take care and God bless.